भी आई थी तब मेरी घरवाली के टाइम पे। स्क्रू कई गत हो रही हो भाई? अरे आई तो यार બધું કામ મૂકી દે, આ ટ્રાયપોડ નો એક સ્ક્રુ નીચે નો કઈ પડી ગયો છોત રૂમબૂમ માં, હા હવે જીગા ને આપી દે એન્ટી નો ફોન, નીચે જ મૂક્યું હશે ને, અરે જોઈ લે ને બે રૂમ માં ભાઈ, આમ પકડી રાખો અઘરો છે યાર, આ સ્ક્રુ અહીંથી ગતો રહ્યો છે બોલજે, એથી ટાઈટ થઈ જશે ને, હા વયું હા, કાલ રાવલ સાહેબ અહીં કઈક કરતા હતા, આ તૂટ્યું છે, શું ના આવે અહીં હતો લ્યા, આ ટાઈટ કરવું છે ને, મારે એક જ જગ્યાએ સ્થિર કરવું થઈ ગયું, આટા વાળું આવે, લો આ તો કેવું છે, આ કરીને તમારે પકડવું એની માટે છે, આગળ થી સાઈડ થી નીચું કરવાનું એમ, કઈ થી બોલો, બસ લો બસ આને ટાઈટ કરો, એટલે પડી નઈ જાય, જે ટાઈટ કરવું હોય એ કરી દે ને ભાઈ, ભાઈ એક ઇનિંગ પૂરી થાય ને પાવર બેંક કઈ નાખી દેજો બરાબર,
यहाँ पे आज बड़ा कोई प्रीमियर लीग का फाइनल मुकाबला WTPS 11 और ओंकार 11 के बीच 20 ओवर का होगा यह मुकाबला और दोनों काफी बेहतरीन टीम और बहुत ही कड़ा मुकाबला होने की संभावना। ओंकार 11 ने टॉस जीतकर पहले बैटिंग का फैसला किया है। ये ओवर ये मैच 20 ओवर का रहेगा। ओंकार 11 की ओर से डबल बियन स्ट्राइक पर रहेंगे और कप्तान नॉन स्ट्राइक पर। इस फाइनल मुकाबले में आज हमारे साथ अंडर 19 के महिला कैप्टन और करंट रणजी प्लेयर यहां पर ग्राउंड पर मौजूद है। सभी प्लेयर के साथ उनका इंट्रोडक्शन और इस टूर्नामेंट के आयोजन के बारे में मैं कहूंगा उसका दो शब्द बोले।
પણ પૂરી ટીમ ના પ્લેયર એન બી ચૌહાણ, એન કે પટેલ, કેપ્ટન બી એ પટેલ, સાહિબ કેજી સુતા, આકાશ દેસાઈ, વિડી ઉપાધ્યાય, આર કે ચૌધરી, કેજે ચૌહાણ, એચ વી રાઠોડ, હિતેન પટેલ, ઓપકાર્યવન આજ શ્રી દેવાન શાહ સાહેબ, ડેપ્યુટી જનરલ મેનેજર વણાકપુરી થર્મલ પાવર સ્ટેશન અને વણાકપુરીની અંદર રિક્રેશન ક્લબના નેજા હેઠળ જાતિ સાંસ્કૃતિક અને સ્પોર્ટ્સ બધી જ એક્ટિવિટી એમના માર્ગદર્શન હેઠળ થાય છે અને એ દરેક બાબતે એમનું સતત માર્ગદર્શન અને સંપૂર્ણ પીઠબળ અમારી ટીમને મળી રહે છે. હું આરજી પટેલ, જનરલ સેક્રેટરી રિક્રેશન ક્લબ વીએન રાવલ, જોઈન્ટ જનરલ સેક્રેટરી રિક્રેશન ક્લબ કમલેશ પટેલ, તુષારભાઈ પેથાણી ટીમના મેમ્બર છે, ઉપસ્થિત અમ્પાયર નામ સાથે પરિચય કરાવ્યો, મોહસિંહભાઈ અને અલ્તાફભાઈ, બાજુનું વાડજ ગામ છે ત્યાંના એ વતની છે અને આ ટુર્નામેન્ટની અંદર એમણે અમ્પાયર તરીકે સતત ફરજ નિભાવી અને ક્યારે પણ કોઈ પણ નિર્ણય વિવાદસ્પદ ના બને એના માટે એમણે સતત સતર્કતા જાળવી રાખી છે. તો ફરી વખત આજની આ ફાઇનલ ટીમમાં બંને ટીમના કેપ્ટનોને હું જીતવા માટેની શુભેચ્છા પાઠવું છું અને ખૂબ સૌહાર્દપૂર્ણ વાતાવરણની અંદર આ ટુર્નામેન્ટ ચાલી રહી છે એ જ વાતાવરણમાં પૂર્ણ થાય અને પ્રાઇઝ ડિસ્ટ્રીબ્યુશન ફંક્શનની અંદર આપણે હાર જીતને ગૌણ કરી અને બધા જ પાર્ટિસિપેટ થશું એ અપેક્ષા સાથે વંદે માતરમ. ખૂબ ખૂબ આભાર આદરણીય શ્રી હાજી પટેલ સાહેબનો, બેન શ્રી હિરલબેન સોલંકીનું અત્રે સ્વાગત કરું છું. બેનને એક પરિચય આપું તો આ ધર્મ ટીમોએ ભાગ લીધો અને અમારું આ મેદાન આપણા આંતરરાષ્ટ્રીય ધારાધોરણ પ્રમાણે કોમ્પ્યુટરાઇઝ ચાર્જિસના ઢાળ સાથે 400 મીટરની બાઉન્ડ્રી બનાવી છે અને છતાં બધા પ્રયત્નો કર્યા છે. આ મેદાનની અંદર અમારા 8-8 પાવર સ્ટેશનની તમામ ટીમો અહીંયા રમી ચૂકી છે અને તમે અહીંયા આવ્યા અમારા ખેલાડીઓનો અને મેનેજમેન્ટનો ઉત્સાહ વધારો છે બદલ તમારો ખૂબ ખૂબ આભાર. હું અમારા જનરલ સેક્રેટરી શ્રી હાજી પટેલ સાહેબને વિનંતી કરું કે આપણી આ ટુર્નામેન્ટની યાદદાસ્ત ચિરંજીવ બનવા માટે આપનું મનથી સ્વાગત કરે. આજની આ મેચમાં આપણી વચ્ચે સૈયદ મુસ્તાક અલી ટ્રોફી રમી ચૂકેલા પ્લેયર્સ હિતેન પટેલ વણાકપુરી ટીમ તરફથી રમવાના છે. બેસ્ટ ઓફ લક. Thank you.
का लियोनार्ड टॉस जीत के पहले बल्लेबाजी का फैसला किया था। ओमकार लियोनार्ड की ओर से बल्लेबाजी करने के लिए आया सलामी बल्लेबाज धवल केवल और सुजय जोशी। गेंदबाजी का पार्ट संभाला है एचपी राठौर ने। इस बार पेड़ पे जाके लगी गेंद लेग स्टंप की दिशा में लेग बाय के रूप में एक रन। अब स्ट्राइक पर आए हैं कप्तान जोशी सुजय। अपील काफी तेज अपील हो रही है, आउट कर दिया। फिर से बल्ला मिलती हुई यहां पर एचपी राठौड़ को। विकेट के सामने पाए गए बैट्समैन धवल देवन और अंपायर ने आउट कर दिया। पहला विकेट गिरता हुआ यहां पर ओमकार लियोनार्ड का। धवल देवन चार रन बनाकर फेवरेट वापस लौटते हुए पहली सफलता एचपी राठौड़ को। नए बल्लेबाज आए हैं पार्थ पटेल। पिछली बार सबसे अधिक रन बनाए थे WDPS के सामने, उसी की वजह से ओमकार लियोनार्ड जीतने में कामयाब रही थी। देखना होगा आज WDPS पार्थ पटेल को आउट कर पाती है या नहीं। फिर से उसी तरह की पारी खेलने में कामयाब हो पाते या नहीं हम देखेंगे आगे।
इस बार पेड़ पे जाके लगी गेंद, काफी तेज गेंद थी, समझ नहीं पाए वहां पर पार्थ पटेल। लेग बाय के रूप में एक और रन मिलता हुआ यहां पर ओंकार लेवर को। फिर से पेड़ पे जाके लगती हुई गेंद, इस बार कोई रन नहीं। ओवर की समाप्ति, एक ओवर की समाप्ति पर स्कोर पहुंचा है 7 रन 1 विकेट के नुकसान पर ओंकार इलेवन। इस टूर्नामेंट का फाइनल मुकाबला इस ग्राउंड पर खेला जा रहा है WDPS और ओंकार इलेवन के बीच। ओंकार इलेवन ने पहले टॉस जीत के बल्लेबाजी का निर्णय लिया। गेंदबाजी के लिए आए हैं हितेन पटेल, हितेन मेहरा, कवर के ऊपर से खेल दिया है वहां पर फील्डर काफी दूर, 4 रन पहले गेंद पे बाउंड्री लगाते हुए वहां पर पार्थ पटेल। खेल दिया वहां पर कवर और विरोध के बीच में 4 रन एक और बाउंड्री। शॉट, बढ़िया टाइमिंग, काफी बार जाती हुई गेंद अंपायर का इशारा वाइड।
પ્લીઝ સ્ટેન્ડ બાય. काफी अच्छी गेंद विकेट पर डाली हुई, डिफेंस कर दिया वहां पर जोशी सुजय ने. इस बार क्लिक कर दिया है डीप स्पेल लेग की दिशा में, चार रन. सुजय अपना खाता खोलते हुए बाउंड्री के साथ. इस बार मिड ऑन दिशा में एक रन. स्ट्राइक पर आया है पार्थ. लेग स्टंप से बाहर जाती हुई गेंद अंपायर ऐशर वाइड. देखना होगा पड़ेगा इशारा वाइड.
again. फिर से वाइट लगातार वाइट डालते हुए वहां पर एच भी रखा हो फोर वाइड लगातार पांचवा वाइड ये बढ़िया फील्डिंग वहां पर बीडी के द्वारा निश्चित रूप से अपनी टीम के लिए दो रन बचाए। काफी अच्छी फील्डिंग का प्रदर्शन करते हुए बीडी उपाध्याय ओवर की समाप्ति तीन ओवर की समाप्ति पर स्कोर पहुंचा है 34 रन एक विकेट के नुकसान पर उनका 11। अब गेंदबाजी करने के लिए आए सबसे अनुभवी प्लेयर केजी सुथा की दिशा में चार रन
अच्छी बिल्डिंग पोलोत्र में के जूता के द्वारा इस बार कट कर दिया है पॉइंट और दल के बीच में चार रन। कुमार पटेल पिछली मैच की तरह ही लाइन में दिखते हुए यहां पर आक्रामक बल्लेबाजी करते हुए गेंदबाजी करने के लिए आए हैं एनके पटेल। अच्छी गेंद पूरी तरह से पीक हुए समझ नहीं पाए वहां पर सुजय जोशी। पूरी तरह से पीर हुए वहां पर रन आउट का खतरा हो सकता था लेकिन समय रहते क्रीज में पहुंच चुके बल्लेबाज। बाइक के रूप में ये रन स्ट्राइक पर आए हैं पार्थ पटेल।
परिवार को बाउंड्री पर भेजा गया है। अब क्या थे कट कर दिया, वहां पर थर्डमैन मौजूद नहीं जिसका फायदा उठाते हैं वहां पर बल्लेबाज चार रन पार्थ पटेल। काफी समझदारी के साथ बैटिंग करते हुए सीधा फील्डर है, बिना रोड जा तो मैं जाती हुई गैस कोई रन नहीं। गेंदबाजी करने के लिए आए गया एनबी चौहान। बाल बाल बचे वहां पर
बाल पे खेल दिया, वहां पर कोई प्लेयर मौजूद नहीं। मिड विकेट की दिशा में चार रन। एक और चौका सूर्य के द्वारा। दूसरा विकेट गिरता हुआ यहाँ पर ओमकार इलेवन का कप्तान सुजय जोशी प्योरेन वापस लौटते हुए। निर्मल चौहान को पहली सफलता मिली। पटेल अपने फोटो का दूसरा ओवर लेकर आया स्ट्राइक पर पटेल। इस बार खेल दिया है कवर की दिशा में वहां पर फील्डर बी ए पटेल।
इनके ऊपर क्या फील्डिंग से जाते हुए स्ट्रेंथ शॉट वहां पर फ्रिक विल्डर वीडियो पर मौजूद एक रन कैप्टन साफ करेंगे पटेल इस बार कट कर दिया है गेंद से मारे करके बाहर जाती हुई चार रन इस बार क्या दिया है वहां पर मिड विकेट की दिशा में एक रन के लिए पार्थ पटेल ने बढ़िया गेंदबाजी इस बार अंपायर कैशन ऑफ व्हाइट और तब के काफी पाया जाती हुई गेंद उठा के खेल दिया वहां पर बाउंड्री पर पाया जाती हुई गेंद छह रन पहला छक्का आता हुआ यहां पर अंपायर शॉट की ओर से के द्वारा ओवर की समाप्ति सात ओवर की समाप्ति पर स्कोर खोजा है 81 रन दो विकेट के नुकसान पर ओंकार 11
खेल गया है। एक और छक्का इस बार पाक पटेल के पल्ले से आता हुआ। लंबन की दिशा में एक रन। हवा में गेंद वहां पर खेले चौहान फील्डर कैच करने में नाकाम। काफी महत्वपूर्ण विकेट था ये पार्थ पटेल का। गेंदबाजी का पार संभाला है खुद कप्तान ने भाविन पटेल। गेंदबाजी करने के लिए आए हैं स्ट्राइक पर पार्थ पटेल। ये लखे जत्याती ये मोबाइल में एंट्री कार्ड भाविन पटेल लखी हमने सिलेक्ट कर बॉलिंग में। ये बॉलिंग में भाविन पटेल आ गए और आ बे जना रमे तेरे बैटिंग आनी चाले है 48 पर पार्थ पटेल वो बैटिंग करे जे मार बीजू स्कोर अरे खाली पार्थ पटेल ने बे बे रन कर पूरा। हां बच्चा अन बीजू तो बा टूक यूनुक्स इसी के साथ 50 रन पूरे पार्थ पटेल के 50 पूरा अंक 26 गेंदों में 52 रन बनाकर अभी भी क्रीज में मौजूद।
वहां पर फिर लेकिन शायद गले का अंदरूनी गिरा लगा, इसलिए नकार दिया अंपायर ने। एक रन लेने में कामयाब गेंद उत्पन्न। पार्थ पटेल और यह सीधा निर्मल चौहान के हाथों में जाती हुई गेंद, बढ़िया गेंदबाजी पीए पटेल के द्वारा, पार्थ पटेल का विकेट लेने में कामयाब। वापसी करते हुए यहां पर WDBS की टीम जिस विकेट की प्राप्ति WDBS को कप्तान ने दिलाई, बढ़िया गेंदबाजी बी पटेल के द्वारा, विकेट गिरने का दबाव देखने को मिल रहा है यहाँ पर ओंकार लोन के बैट्समैनों पर। बीट होते हुए वहां पर स्टंप आउट की अपील नकार दिया अंपायर ने। ओवर की समाप्ति 9 ओवर की समाप्ति पर स्कोर को चाहे 98 रन 3 विकेट के नुकसान पर ओंकार 11। गेंदबाजी करने के लिए आए हैं एमबी चौहान अपने कोटे का तीसरा ओवर लेकर।
इस पर फूल कर दिया वहां पर मिडिल गेट की दिशा में, कोई मौका नहीं फील्डर के पास रोकने का। काफी तेज शॉट पर तो फिर उसके पड़ने से आता हुआ। सौ रन पूरे हुए यहाँ पर ओमकारगवन के स्कोर हो गए 102 रन। फिर से लेग स्टंप पर डाली हुई गेंद, इस बार फील्डर के जिस बार गेंद के पीछे दो रन लेने में कामयाब। करना चाहते थे पूरी तरह ठीक से बल्ले पे नहीं आई, लेकिन एक रन लेने में फिर भी कामयाब। बाय के रूप में एक रन, सीधा कीपर के पैरों पे जाके लगी ये गेंद। वहां पर अपील फिर पेट पे जल जाके लगी थी गेंद, लगा दिया अंपायर ने। अच्छी गेंदबाजी एनपी कमल के द्वारा। ओवर की समाप्ति, 10 ओवर की समाप्ति पर स्कोर पहुंचा है 105 रन 3 विकेट के नुकसान पर ओंकार एवं ड्रिंक्स ब्रेक। गेंदबाजी करने के लिए आया है भावी, ये उठा के खेल दिया वहां पर फील्डर एक रिकॉर्ड और एक कैच ड्रॉप, गेंद सी मारा करके बाहर 4 रन। अगर मैच जीतना है तो वैसे कैच करने होंगे वहां पर WDBS के फील्डर को। इस बार देखना होगा अंपायर कैसे, 6 रन बढ़िया टाइमिंग। ब्लॉक डाली हुई लेकिन इस बार बल्ले का अनुरोध किया, अलग कर गए फाइनल की दिशा में एक रन। हाँ
नेक्स्ट आप प्रधानियों के वहां पर फील्डर इनके पटन मौजूद, इस बार कैच करने में कामयाब, एक और विकेट गिरता हुआ ओमकार इलेवन का प्रकाश बरटते हुए वापिस लौटते हुए ड्रिंक्स ब्रेक जल्दी से ड्रिंक्स लेने जाएं। बाद आए हैं सचिन, बी ए पटेल को दूसरी सफलता मिली। वहां पर रन आउट का खतरा हो सकता है, समय लेते वापिस क्रीज में पहुंच गए। ओवर की समाप्ति 11 ओवर की समाप्ति पर 4 पहुंचा है 116 रन 4 विकेट के नुकसान पर ओमकार इलेवन।
एक और विकेट गिरता हो यहाँ पर यूनुस बटो कैन वापस लौटते हुए बढ़िया स्टंप आउट पर है आकाश देसाई। कट करती है वहां पर फील्डर भी उपाध्याय गेंद के पीछे जब तक रोकते हैं दो रन पूरे के वहां पर और की समाप्ति 12 ओवर की समाप्ति पर स्कोर पहुंचा है 122 रन 5 विकेट के नुकसान पर उनका 11 पटेल अपने कोटे का 30 ओवर लेकर आए हैं मौजूद
थोड़ी सी मिसस्पेलिंग और एक रन मैंने बताओ क्या हो रहा है। कवर के ऊपर से खेल गया है चार रन। बढ़िया फील्डिंग वहां पर पड़ोसों में कोई रन नहीं। करना चाहते थे वहां पर अपील
14 ओवर की समाप्ति पर स्कोर हो जाए 142 रन 5 विकेट के नुकसान पर उनका लहर
દિલથી ઓડી પ્રિય પટેલ કો गेंदबाजी करने के लिए आए हैं के जी सुल्तान
एक रन के लिए। Thank you.
इस बार फिर दिया है, वहां पर जीत को गति ज्यादा है। एम के पटेल फिर मौजूद, दो रन। वहां पर लोगों की दिशा में बढ़िया फील्डिंग एन के पटेल के द्वारा। हवा में गेंद वहां पर फील्डर तेज चौहान, हाँ
હવા મેં કે समाप्ति 18 ओवर की समाप्ति पर स्कोर पहुंचा है 165 रन 6 विकेट के अनुसार पर ओमकार 11।
इस मैच को देखने के लिए अब हमारे साथ मौजूद है हमारे सी सर आड़ी कुमार सर। ओंकार लेवन ने पहले बल्लेबाजी करते हुए 19 ओवर का अभी तक 174 रन बनाए हैं 6 विकेट के नुकसान पर। तेजी सोतार अपने कोटे का आखिरी ओवर की इस इनिंग का भी आखिरी ओवर लेकर आए हैं। टॉस गेम खेल दिया पहले की दिशा में फील्डर दिए पड़े वहां पर मौजूद एक रन पूरी तरह से बीट हुए इस बार खेल दिया वहां पर लॉन्ग बॉल की दिशा में फील्डर एमके पटेल जब तक फील्ड करते एक रन पूरा किया।
કે સિમટુ રોલિંગ ટીમ રોલિંગ ટીમ રોલિંગ ટીમ ગ્રાઉન્ડ માં આવે અર્પણ રાહુલજી અર્પણ પટેલ રોલિંગ રોલિંગ મજા બધા
Thank you.
के बीच ओमकार यवन ने टॉस जीत के पहले बल्लेबाजी का निर्णय लिया था, जिन पर खरे उतरते हुए अभी तक पहले बल्लेबाजी करते हुए 178 रन बनाए हैं 20 ओवर में। वनकपुरी को जीतने के लिए 119 रन का लक्ष्य। WDPS 11 की ओर से पहले बल्लेबाजी करने के लिए आए हैं केजी सुधा और आरपी चौधरी, जिगर स्कोरर Thank you.
डब्ल्यूडीपीएस की ओर से बल्लेबाजी करने के लिए आए केजी स्टार नॉन स्ट्राइक पर आरपी चौधरी, गेंदबाजी करने के लिए आए विनय, कवर की दिशा प्रेस कर दिया है, कोई रन नहीं। बड़ी संख्या में यहां पर प्रेक्षक मौजूद इस मैच को देखने के लिए आए हैं। डब्ल्यूडीपीएस को केजी सुतार फिर वापस लौटते हुए ठीक से क्लिक करना कर नहीं पाए, पॉइंट के ऊपर से मारना चाहते थे लेकिन सीधा फील्डर के हाथों में जाती हुई गेंद, पहला विकेट गिरता हुआ यहां पर डब्ल्यूडीपीएस इलेवन का। एनके पटेल की बैटिंग को देखने के लिए काफी प्रेक्षक आज इस ग्राउंड पर मौजूद। पहली गेंद पर ड्राइव लगाया है, थोड़ी वो फील्डर के पास, चार रन आते ही जल्दबाजी का
अपराधे हुए काफी आक्रामक रूप अपराधे हुए ओवर की समाप्ति एक ओवर की समाप्ति पर स्कोर पहुंचा है 9 रन एक विकेट के नुकसान पर WDPS एक ओवर की समाप्ति पर स्कोर पहुंचा है 9 रन एक विकेट के नुकसान पर WDPS समाप्त
ओवर की समाप्ति पर स्कोर पहुंचाए 23 रन एक विकेट के नुकसान पर WDPS। बढ़िया क्लिक फिर से जिस तरह की लक्ष्य के साथ खेल लिए चार रन वहां पर ठीक है
कल के हाथों से खेल दिया है एक रन के लिए समझदारी भरी बैटिंग वहां पर आरपी चौधरी के द्वारा। ओवर की समाप्ति, तीन ओवर की समाप्ति पर स्कोर पहुंचा है 34 रन एक विकेट के नुकसान पर WDPS। काफी दबाव में यहाँ पर ओंकार इलेवन पावर प्ले में ही अपने सबसे अनुभवी और कामयाब गेंदबाज को बॉलिंग करने के लिए जिम्मेदारी देनी पड़ी। कप्तान काफी दबाव में उठा के खेल दिया है वहां पर सीधा फील्डर के हाथों में जाती हुई गेंद, ये दूसरा विकेट गिरता हुआ यहाँ पर WDPS का। ठीक से टाइम नहीं कर पाया आरपी चौधरी और एक और विकेट का पतन। बल्लेबाजी करने के लिए आएंगे हितेंद्र मेहरा। अगली गेंद सामना करेंगे इधर सम्मान देते हुए नेक्स्ट रन के पास जाते हुए गेंद अंपायर का रेशर वाइड। स्कोर आगे बढ़ता है 35 रन अपना निर्णय वापस लेते हुए। अच्छा प्लेसमेंट लेके सीधा फील्डर के हाथों में बढ़िया फील्डिंग। हल
किया तो उसे कह दिया है वहां पर थर्ड रन मौजूद नहीं, लेकिन थ्रिलर गेंद के पीछे दो रन लेने में कामयाब हितेन। इस पर उठा के खेल दिया है काफी लंबा है पर स्कोर पहुंचा है 42 रन दो विकेट के नुकसान पर WDPS। गेंदबाजी करने के लिए आए हैं नए गेंदबाज प्रकाश परवार, स्ट्राइक पर एनके पटेल। काफी बाहर जाती हुई गेम अंपायर कैसरा वाइड। दबाव में यहां पर बॉलर रनों की रफ्तार बढ़ती हुई। बढ़िया फीलिंग फॉलो थ्रू में कोई रन नहीं। इस बार कवर की ओर खेल दिया है वहां पर फील्डर जब तक फील्ड कर पाते हैं। बढ़िया फीलिंग डैब लगाया और निश्चित रूप से अपनी टीम के लिए एक रन बचाने में कामयाब। तीन रन चुरा लिए वहां पर एक पटेल ने। बैट्समैन तबे बाउंड्री नहीं बाहर थोड़ा नीचे बैठा रहा था तो बाउंड्री नहीं आपा जो भैया बाउंड्री पर ऊपर ना रहता। अंपायर आलोक को ध्यान रखा नेक्स्ट अंक बाहर जाते हुए अंपायर ने कर दिया। क्या तो प्रेस कर दिया है एक रन समझदारी थोड़ी बैठी वहां पर हितेन के द्वारा।
કરના છે. સિંગલ ડબલ લેતે હુએ વર્ષા ગેમ કા ફાયદા લેતે હુએ વહાં પર બેટ્સમેન સ્કોર આગે બઢતા 47 રન. इस बार कट कर दिया है थर्ड में की दिशा में एक रन के लिए.
नए बैट्समैन बल्लेबाजी करने के लिए आए हैं एन बी चौहान। यादव से खेल दिया है एक रन। वहां पर थर्ड बैन की दिशा में जाती हुई कैच एक रन। उठा के खेल दिया है कवर के ऊपर से बढ़िया शॉट के साथ गया हुआ यह शॉट छह रन। हिडन के पल्ले से बॉम्बे हमसे मिलाना है हमसे खिलाना है बचेगा तू बॉम्बे और खाना बना के करूंगा अपना मिर्ची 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 नजर तिरछी शक्ल फिर नहीं अंदर तुम्हें बड़ी फिर प्रकाश बरवार अपने कोटे का दूसरा ओवर लेकर आए हैं।
सामना करेंगे जीते। इस बार नेक्स्ट टर्म के बाहर जाती हुई गेंद शायद पेड़ से टकराई थी, डॉट बॉल। स्ट्रेट ड्राइव, वहां पर फील्डर मौजूद, एक रन। एनपी चौहान अगर 50 रन बनाते हुए तो उनको 501 रुपए का इनाम दिया जाएगा। एसडी पावर सर की ओर से दिया है। और साथ में वहां पर थोड़ी सी मिस फील्डिंग और दो रन देने में कामयाब रहे इतने।
બાજી કેવળ ધોરણ કે દ્વારા કાફી તેજ ગેંદ ફિકર ડાલા થા ધવલ ધોરણ ને કીપર ભી બીટ હોય વહાં પર પાંચ પટક કો કંધે પે લગ કર ગેંદ પીછે જાતી હોય એક રન उठाके खेल दिया वहां पर गेंद सीमा रखकर एक बार जाती हुई छह रन हिम्मत चौहान के पल्ले से ये लंबा छक्का खेलते रहे तो शायद 20 ओवर से पहले ही ये लक्ष्यांक हासिल कर लेंगे WDBS टीम के बल्लेबाज। जीतने के लिए अभी भी 104 रन की जरूरत 72 गेंदों में। प्रेक्षक यहां पर मौजूद इस मैच का लुत्फ उठाते हुए आज का फाइनल मुकाबला इस टूर्नामेंट का WDBS और मुकाबले उनके बीच और मुकाबले उन्होंने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करते हुए 178 रन बनाए थे।
ખેલા મેં સ્પેન લખી દી સામે એક રન સમાપ્તિ 9 ઓવર કે સમાપ્તિ પર સ્કોર પહોંચાય 79 રન 3 વિકેટ કે નુકસાન પર WDPS
काफी लंबा ब्रेक चला है अभी तक। मैच को जल्दी से शुरू किया जाए। कप्तान खुद पानी पिलाते हुए यहाँ पर कप्तान के साथ ऑर्गेनाइजर भी है तो हक बनता है उनका। गेंदबाजी करने के लिए आए हैं मोहित पटेल अपने कोटे का दूसरा ओवर लेकर। स्ट्राइक पर हितेन उठा के खेल दिया है काफी लंबा ही चैन के साथ खेल रहे हैं आज एम बी चौहान। इस बार एम बी चौहान के पल्ले से हल्के हाथों से खेल दिया एक रन समझदार बड़ी बैटिंग वहां पर एम बी चौहान। आखिर तक खेलना होगा इन दोनों ही बल्लेबाजों को अगर ये मैच जीतना है तो। 100 रन बना लिया है यहां पर WDPS ने। स्कोर पहुंचा 102 रन। ओवर की समाप्ति 11 ओवर की समाप्ति पर स्कोर पहुंचा है 102 रन 3 विकेट के नुकसान पर WDPS। Thank you.
गेंदबाजी करने के लिए आए हैं। जिगर बारिया जिग्नेश बारिया अपने कोटे का तीसरा ओवर लेकर स्ट्राइक पर एम बी चौहान। तब क्या तो उसे खेल दिया है कवल की ओर एक रन। एक रन लेने में कामयाब रहे। समाप्ति 12 ओवर की समाप्ति पर स्कोर पहुंचा है 110 रन 3 विकेट के नुकसान पर WDPS अभी भी 69 रन की जरूरत जीतने के लिए 48 गेंदों में। वहां पर कोई विनर मौजूद नहीं। चार रन, बढ़िया टाइम।
विकेट गिरता हुआ यहाँ पर WDPS का एम बी चौहान फेवरेट वापस लौटते हुए 21 गेंदों का सामना कर 35 रन बनाए एम बी चौहान ने अपनी टीम के लिए बहुत ही अच्छी बल्लेबाजी। बल्लेबाजी करने के लिए आए हैं आकाश देसाई। पहली गेंद पर रन लेते हुए आकाश